अस्सलाम वालेकुम। 2004-5 मॉडल होंडा एकॉर्ड है। इसमें थोड़ा सा मसला है, वाइब्रेशन है। कस्टमर ने कहीं से ट्यूनिंग करवाई है, लेकिन ट्यूनिंग सही नहीं हुई है। अभी इसके प्लग खोलेंगे और थ्रोटल बॉडी खोलेंगे, कोयले वगैरह खोलेंगे और चेक करेंगे। इंशाल्लाह इसका जो मसला है वो हल करेंगे। वीडियो आप लोग पूरी एंड तक ज़रूर देखिएगा। इंशाल्लाह एंड जो है इसमें जो है आपको प्लग वगैरह के बारे में बताएंगे, कौन से प्लग इसमें आते हैं जेन्युइन और कौन से लगे हुए इसमें निकले हैं, जिस वजह से सारे मसले मसाइल पैदा हो रहे थे। इंशाल्लाह वीडियो एंड तक देखेंगे तो ज़रूर आपको पूरी कंप्लीट समझ आएगी। 12 दी। अच्छा, इसमें जो प्लग आते हैं ना वो ओरिजिनल आते हैं NGK के ना, तो वो इसमें जब हमने खोला तो इसमें से प्लग निकले डेंसो के, वो चाइना के प्लग निकले, जिसकी वजह से फूड एवरेज में भी जो है ना बहुत पानी नहीं है मसला आता है और गाड़ी भी सही से चलती है। तो इंशाल्लाह आप पूरी वीडियो देखेंगे, इंशाल्लाह आपको पूरा जो है ना डिटेल में जो है सब कुछ बताएंगे। मैंने पूछा होना और बचाई बैटरी का सेल तो बचाई। जी आई साहब, ये होगा कि जनरल ट्यूनिंग का क्या है गड्डी उन्हें आखे सेट कर नहीं, ये अपने ने साथ ना इंजेक्टर में कौन नहीं, नहीं इंजेक्टर नहीं सिर्फ प्लग खोल है। आहो यार, ट्राली ਦੇ ਆਪਣਾ ਉਹ ਸ਼ੋਭਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਖਾਦਾ ਉਹ ਤੇ ਐਵੇਂ ਆਰੇ ਲੱਗੇ ਚਲੋ ਸਹੀ ਸਵਾਦ ਲੈਣਾ ਆਪਣੀ ਫੀਲਡ ਵੀ ਨਾਲੇ ਛੱਡੀ ਦੀ ਜਦੋਂ ਕਰਨਾ ਜੂ ਹੈ ਯਾਰ करने कड़ बार सारियां दी लत्तां टुटियां लाग टुटे ने सारे दे। थ्रोटल भाई एक ट्राली भी बना होगा हो दूसरा लागे में पई होवे 1000 उते हो ਉਹ ਤੇ ਬਣਾਈ वो बनाई है पई पर परले साइड तो सारी एक पे स्क्रू नहीं लगा है। ये होंडा एकॉर्ड है। जो मिसिंग का इशू आ रहा था, प्लग वगैरह सब सही है, तो ये कोयलें खोली हैं तो इसके जो कोयलों के ग्रिप है ना वो टूटे हुए हैं, जिसकी वजह से लूज़ कनेक्शन हो रहा था और गाड़ी जो है मिसिंग कर रही है। दो च हैगा ते दो दा हैगा ही नहीं, ਤੇ ਦੋ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਵਿੱਚ ਇਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ मिसिंग कर दी है। वो लूज़ कनेक्शन होंदा है ना, उसकी वजह तो मिसिंग कर दी है। ਥੋੜੀ ਸਲੋ ਤੇ बाकी चौक वगैरह ठीक है ਇਹਦੀ। ਉਹ ਤਾਂ ਫੋਨ ਕਰਾ ਤੇ ਕੱਪੜਾ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਓਏ ਉਹਦੇ ਚ ਮੈਂ ਤੇ अच्छा जी, ये प्लग इसमें से निकले हैं डेंसो के ना। इसमें जेन्युइन डेंसो के नहीं आते, इसमें जेन्युइन आते हैं NGK के। वो हमने मंगवा लिए, तो ये इंशाल्लाह लगाएंगे ये वाले प्लग। ये कुछ लाइट ज़्यादा पड़ रही है इसके ऊपर क्योंकि रात का टाइम है ना। ये NGK के 4 प्लग मंगाए, इसमें से जो निकले हैं ये चाइना के निकले, ये हैं डेंसो के। तो ये हमने ये वाला मंगाया है, ये है NGK का। ये NGK के प्लग हैं, ये चारों प्लग इसमें लगाएंगे। अच्छा, इसके ग्रिप भी टूटे हुए थे, ग्रिप भी हमने मंगवा लिए।
ये ग्रिप भी चेंज करेंगे चारों, तो इंशाल्लाह गाड़ी जो है ना बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगी। ਪਤਾ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਗਾਹਕ ਸੀਰੀਅਸ ਹੋ ਗਿਆ। थोड़ी लुकियाँ ना चेंज कर दी, लुकियाँ निकलो उनकी निकल आएंगी, उनकी लुकियाँ काट लेंगे, लुकियाँ चेंज कर देंगे। ये भी सही है। हैं उन्होंने तस्वीर लेते ही तारा ने जी अल्हम्दुलिल्लाह ये ग्रिप चेंज हो गए। ग्रिप चेंज करने की वीडियो इसलिए नहीं ज़्यादा बनाई, बस शुरू में थोड़ी सी बनाई थी क्योंकि उसमें वीडियो जो है ना बहुत ज़्यादा लंबी हो जानी थी, तो इसलिए जो है शॉर्ट वीडियो बने ताकि ग्रिप जो है ना हमने चेंज करने के बाद जो है ये अल्हम्दुलिल्लाह ग्रिप चेंज हो गए। ये पुराने ग्रिप निकले हैं इसके सारे। अभी इसकी थ्रोटल फिट करेंगे इंशाल्लाह, फिर स्टार्ट करते हैं इसको। हो गई, चल रहा होता तो इन्हें कबैलों में बड़ी सेफ्टी दी है इन्होंने। ਜਦੋਂ ਗੱਡੀ ਛੱਡ ਜਾਏ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਆਇਆ, ਮੈਂ ਗੱਡੀ ਛੱਡ ਜਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਆਇਆ। ਆਹੋ ਇਹਨੂੰ ਖੋਲ ਕੇ ਨਿਕਲਣਾ ਤਾਂ ਕਿ ਪ੍ਰੈਸ ਹੋ ਜਾਏ। ਤੂੰ ਠਹਿਰ ਕੇ ਜਾਏਂਗੇ 10 ਮਿੰਟ। मैं चुका है ना तेरे ਉਹਦੇ ਫੇਸ ਤੇ ਮਾੜੀ ਜਿਹੀ ਸਿਲੀਕੋਨ ਲਾ ਦਿੰਦੇ। ਚੱਲ ਜਾ ਫਿਰ ਵੀ ਚੁੱਕਿਆ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਆ ਜਾਏ ਤੇ ਬਰਕਤ। ओके हो गई। ਯੈਸ ਇਹਦਾ ਉਤਲਾ ਕਵਰ ਵੀ ਲਾਓ। ਇਹਦੇ ਤੇ ਹਰ ਸਾਈਡ ਗਈ ਹੈ। पानी पूरा है।
RPM चेक करके मैंने कनेक्ट कर दिया। साथ रात में स्कैनर खाऊँ तेरे बांध साहब पीछे फैसलाबाद हो हैं ਆ ਮੇਰੇ ਬੇਲੀ ਆਂਦੇ ਹਨ ਤੂੰ ਖੀਰ ਹੀ ਕਰ ਗਿਆ ਸੀ ਨਾ ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਟਾਈਮ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਟਾਈਮ ਦੇ ਦਿਆਂ आप तो बहुत माशाल्लाह से अच्छे कारीगर हैं। ਹਾਂ ਜੀ ਤੂੰ ਯਾਰ ਕਿ ਨਾ ਉੱਥੇ हाँ जी शर्ट पाई है ना गल बात ये बन गया तू ही बराबर रीड डेटा ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਕਰੀਦਾ रीड डेटा से ਇੱਕ ਤਾਣ ਕੇ ਕਹਾਂ इंजन RPM ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਗਵਾਹ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਮੈਂ ਤੇ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਸ਼ੀਅਨ ਦੀ ਗੱਡੀ ਕਿਹਾ ਛੱਡਦਾ ਲਿਆ ਕੇ ਮੈਂ ਆਪ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗਾ बस ओके हो गया। ओके हो गया RPM सेट में। ਇਹ ਗੱਡੀ ਨੂੰ ਆਇਦਾ ये माशाल्लाह से जी गाड़ी ओके हो गई है। स्कैनर गाड़ी बिल्कुल 0-0 हो गई है, बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह 0-0 हो गई है जी अल्हम्दुलिल्लाह। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। रिबॉन का जो है वो ब्रेक वगैरह का काम है तो वो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो जो है अपलोड करूँगा ब्रेक के लिए। इस दिन वाटर थ्रो इंजन हो गया माशाल्लाह दे नाल, माशाल्लाह दे नाल, माशाल्लाह। बस ये जो आप देख रहे हैं ये स्मोक नहीं है, क्योंकि सर्दी का मौसम है तो ये वाटर ड्रॉप इंजन हो गया माशाल्लाह से। इसके जो है वो ग्रिप वगैरह चेंज किए हैं और ये स्मोक नहीं है, ये नमी के जो है ना वो बुखारात हैं। पानी जो है वाटर ड्रॉप इंजन हो गया माशाल्लाह से, वाटर ड्रॉपिंग कर रहा है। गाड़ी जो है ज़बरदस्त जो है हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह जी। काम कंप्लीट हो गया। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मालूमात के लिए कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट्स कीजिए। अल्लाह हाफिज़।